अस्सलाम वालेकुम। क्या बोलती पब्लिक। मैं आज इधर आरिफ भाई के इधर आया हूँ। तो ये बाइक का ऑयल बदली हो रहा है। ये अपने मारवाड़ी भाई है राजस्थान में, तो इनको ऑयल चेंज कराना था। तो ये मेरे को बोले थोड़ा ब्लॉग बना के बताओ मेरा बाइक का। तो मैं ब्लॉग बना। क्या नाम है आपका? हाँ, बाबूलाल भाई है ये। तो ये अपनी गाड़ी का खुद ही ऑयल चेंज कर रहे। मैंने इनको बोला यार मैकेनिक खड़ा उसको दे दो, तो बोलते कि यार अपन कभी सीखेंगे फिर काम। ये हो गया, पाना गिर गया। और टाइट करो बाबूलाल। फ्री हो जाए। हाँ, बाद में फ्री हो जाए। तो ये बाबूलाल है, ये खुद ही ऑयल बेचारा चेंज कर रहा है। ये आरिफ भाई है, मैकेनिक है ये मर्सिडीज के। आरिफ भाई कैसे? और ये अपने राकेश भाई है। राकेश भाई काम ठंडा है आपका? ये देखो ऐसे दिन आगे ले मर्सिडीज के मैकेनिक बाइक का ऑयल चेंज कर रहे हैं लोग। ये अपने हेवी मैकेनिक, ये अपने गुड्डू भाई की दुकान है। ये देखो थोड़ा दिखाओ मेरे को। उधर कितना 1 लीटर है ये? कितने का आता है ये डब्बा? हाँ, 375 का डब्बा। ये 1 लीटर है डब्बा ऑयल। अब ये कितना दिन चलेगा? 3 महीना चलेगा। तो ये 450 का डब्बा 3 महीना चलेगा ऑयल है ये। कितना किलोमीटर चलता है गाड़ी? 2,500-3,000 रुपये ऑयल चेंज करना पड़ता है। और बाइक भी ये डिस्कवर है, बहुत जूनी बाइक है ये बाबूलाल भाई की। राजस्थान से लाया था इधर का ही, इधर का ही है ये, इधर का ही बाइक है बाबूलाल भाई का। अब बाइक की कंडीशन देख सकते हैं कि बाइक कितनी जूनी है। देखो ये खुद ही बेचारे कर रहे, कितना तो नीचे गिरा दिया जूना ऑयल। उसका 50 रुपया बचा दिया आपने, बचा लिया आपने अपना। लेकिन उसका जो पार्ट यूज़ किया है, पाना पक्कड़, उसको चाय पिलाओ आप। बाबूलाल, आरिफ भाई चाय तो बनती है तुम्हारी। बाबूलाल भाई पहले ऑयल का पैसा दे दो। देखो इन दोनों में थोड़ी बातचीत चालू है ऑयल के पैसे को लेके। 3 बार हो गया, दे देंगे ये तो। बाबूलाल भाई अच्छे आदमी है। उधर आमिर और मास्टर खड़े हैं। चलो अभी ये ब्लॉग बंद करता हूँ मैं। ओके, राकेश भाई का फ़ोटो मैं डालता हूँ मेरे उस पर।